थोड़ा गहरी सांस लो, छोड़ो छोड़ो, गहरी सांस लो, छोड़ो। गुड, धीरे छोड़ो, लूज रखो, हाँ लूज, गुड। कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट में आजकल बहुत सारे सोशल मीडिया पे देखता हूँ कि वीडियोस में लोग कहते हैं कि ये ख़राब है, नहीं कराना चाहिए, या इसके प्रति हाँ, जो नहीं सीखा है, नहीं पढ़ा है, उससे नहीं कराना चाहिए। जो 2 दिन का 2 महीना का कोर्स करके कर रहा है, उससे नहीं कराना चाहिए, है ना। ट्रीटमेंट ख़राब नहीं है, ना फिजियोथेरेपी ख़राब है, ना ही कायरोप्रैक्टिक ख़राब है। करने वाले लोगों पर डिपेंड करता है। मैं सारी बीमारियों को नहीं ठीक करने का दावा कर सकता हूँ।